मैंने एक बंदे पे बनाई थी हाँ वीडियो, मैंने तो बहुत मजे में बनाई, मैंने डाल दी। उसके बाद उसका मेरे को फेसबुक पे मैसेज आया। उस टाइम मैं काउंटर स्ट्राइक खेल रहा था, साइड में मेरे 2 स्क्रीन थे ऐसे, यहाँ काउंटर स्ट्राइक खेल रहा हूँ, यहाँ फेसबुक चल रहा है। उसका ऐसे आता हाय, कहता भाई ये तूने साले डैश डैश मेरे पे वीडियो क्यों बनाई भाई। हाँ। मैंने कहा कुछ नहीं, तेरी हरकतें ही हैं। कह रहा तू साले डिलीट कर दे, तेरे घर में घुस के मारूंगा। ओके। मैंने कहा यार मेरा टाइम वेस्ट मत कर, मैं काउंटर स्ट्राइक खेल रहा हूँ।